मॉर्निंग स्टैंडर्ड 11, वेलकम टू ई लर्निंग क्लास। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी ए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस रोटेशनल मोशन। दिस टर्म वी ऑफन यूज इन मेनी अदर चैप्टर्स ऑल्सो, टॉर्क। टुडे वी विल स्टडी टॉर्क, मूवमेंट ऑफ फोर्स। जस्ट आई एम राइटिंग टॉर्क इज डिफाइंड एज द प्रोडक्ट ऑफ magnitude of force and perpendicular distance of force from the axis of rotation. Okay, just I am reading this. Torque is defined as the product of magnitude of force and perpendicular distance of force from the axis of rotation. Torque is equal to force. You just note down this definition of torque, just I will explain this. Into moment arm. Okay. Tau is equal to F into D, इसको हम कहते हैं, इट इज द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ द फोर्स एंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस। इसको हम एक्सपांड करेंगे तो ये एफ डी साइन थीटा एन कैप, tau is equal to fd sin theta n cap. Okay, ये force का magnitude, perpendicular distance का magnitude, theta is the angle between force and perpendicular distance. Okay, and n cap is the unit vector, क्योंकि ये तीनों magnitude form में है, इसलिए तो vectors है नहीं, values रहेगा, तो ये जो टॉर्क का डायरेक्शन ये एन कैप डिसाइड करेगा। ओके, द एसआई यूनिट ऑफ टॉर्क इज, क्योंकि थाइन थीटा तो हम यूनिट, इसको वैल्यू आ जाएगा, एन कैप छोड़ दीजिए, न्यूटन मीटर है इसका यूनिट, न्यूटन, डिस्टेंस हो गया मीटर, न्यूटन मीटर। टॉर्क का ऐसा यूनिट क्या है? न्यूटन मीटर। ओके, लेट अस अंडरस्टैंड फॉर अ रिजिड बॉडी व्हिच इज रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस, व्हाट इज द फिजिकल मीनिंग ऑफ टॉर्क। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट। यू जस्ट नोट डाउन इट, आई एम रीडिंग दिस अगेन सो दैट यू कैन नोट डाउन। टॉर्क इज डिफाइंड एज द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ फोर्स from the axis of rotation. Torque is equal to force into moment arm. Tau is the cross product of force and perpendicular distance. Cross product ko agar expand karenge to F D sin theta n cap. SI unit of torque is Newton meter. Okay,
This is again I am telling a very important term when we try to understand the rotational motion of a rigid body about an axis. See, here this is an axis, okay, and this is a rigid body. This is a rigid body, and a force F is being applied. A force F is being applied, and the perpendicular distance from the point where the force is applied, this is the point P where the force is applied. Okay, and this distance makes an angle theta. This distance makes an angle theta. With this distance from the axis, this is the R is the distance from the axis to the point where the force is applied. तो ये R है, ये R को हमने extend किया है, तो ये R and F के बीच का angle theta है. R and F का बीच का क्या क्या है, ये theta है. Okay, now if I draw a perpendicular, ये हमने force point को हमने backward extend किया, हमने यहां पे एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ किया, तो अब देखिए ये फोर्स मल्टीप्लाइड बाय दिस मोमेंट आर्म, ये डी हो गया. ठीक है, मतलब ये डिस्टेंस का परपेंडिकुलर कंपोनेंट को हमको लेना है, प्रोडक्ट फोर्स इनटू द परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ द डिस्टेंस फैक्टर. तो दिस इज डी एंड दिस इज द ओरिजिन और दिस इज द रेफरेंस पॉइंट. Now if this is theta, then this will also be theta. Okay, so this is O, this is P, this is suppose say Q. Okay, देखिए यहां पे R को हम क्या सकते हैं, कह सकते हैं कि here R is the perpendicular. R is the perpendicular, okay, R is the perpendicular distance, R is the perpendicular distance from the axis to the point where a force F is applied. तो ये R का perpendicular component हमको करना है, ये right angle triangle हो गया, this is 90 degree. ठीक है, हमने ये line of action जो force X है उसको हमने पीछे extend किया और हमने उस पर एक perpendicular distance को draw किया, तो ये R का ये परपेंडिकुलर आ गया. तो यहां पे देखिए ओ पी क्यू ट्राइंगल में, ओके, इन ओ पी क्यू ट्राइंगल इन ओ पी क्यू राइट एंगल ट्राइंगल, ओके, ये आपको हो जाएगा साइन थीटा. ओके, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर है, तो d by r, that implies d is equal to r sin theta. ठीक है, हमने यहां पे सिंबल्स को उस हिसाब से लिया है. ठीक है, तो अब देखिए टॉर्क जो हम कहेंगे,
ठीक है, कोई कोई राइटर इसको एफ इंटू डी भी लिखते हैं, कोई कोई राइटर इसको एफ इंटू आर भी लिखते हैं, लेकिन आर क्रॉस एफ वैलिड है। ठीक है, तो टॉर्क इज इक्वल टू क्या है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ओके, तो ये डी है। ओके, यू जस्ट नोट डाउन दिस डायग्राम, दिस इज ए रिजिड बॉडी। रिजिड बॉडी के कोई एक पॉइंट में फोर्स अप्लाई हुआ, जैसे देखिए ये पाइवोटेड है ऐसा,